Hello students, today I'll explain you next chapter. The name of this chapter is I Become a Poet, chapter number 6. Now look first passage of this chapter. Once upon a time there was a good man called Jack Smug. His wife was called Farah and they kept a shop. So once upon a time there was a good man means before a long time there was a person whose name was Jack Smug and his wife name was Farah and they kept a shop and they had a shop. It is written and not hand. Okay. Farah was his wife and his name was Jack Smug and they had a shop. Every morning at 8 o'clock precisely Jack unbolted the shop door and took down the shutters. Then he stood behind the counter and weighed out sugar and currants and wrapped up bundles and made out bills and said, "What next can I get for you, madam?" And dreadful weather for the time of year. Every morning means daily at 8 o'clock precisely means exactly. So every morning at 8 o'clock Jack unbolted means opened the shop door and took down the shutters means every day at 8 o'clock in the morning he opened his shop and he took down the shutters of his shop. Then he stood behind the counter after he entered the shop and he stood behind the counter and weighed out sugar and currants. What it means of weight means tolta tha and kya sugar and currants. What it means of currants means dried fruit of grapes, kismis. No, currants means kismis means sugar or kismis weight karta tha and wrapped up bundles or bundle banata and made out bills और उसके बाद बिल तैयार करता एंड सेड फिर उसने कहा व्हाट नेक्स्ट कैन आई गेट फॉर यू मैडम मींस और हम आपके लिए क्या कर सकते हैं क्या प्रोवाइड कर सकते हैं एंड ड्रेडफुल वेदर फॉर द टाइम ऑफ ईयर मींस उस समय का उस साल का जो सबसे भयानक मौसम था उस समय टू ऑल द कस्टमर्स सभी कस्टमर्स के लिए एंड एवरी इवनिंग एज द क्लॉक स्ट्रक 7 जैक put up the shutters again means daily at 7 o'clock Jack shut down his shop means हर रोज वो शाम को 7 बजे अपनी दुकान बंद कर देता था and fastened the door और जल्दी से दरवाजा बंद करता. Now I am going to enjoy myself और फिर क्या बोलता कि अब मैं जा रहा हूँ enjoy करने के लिए. He would say rubbing his hands with satisfaction और वो ये जब कहता तो अपने hands को rub करता रहता satisfaction के साथ संतुष्टि के साथ कि means listen once again students listen once again means every morning at AM he opened his shop and he did hard work and near about 7 PM daily 7 PM he closed his shop and after it he became very happy and he was thinking that now I am going to enjoy myself and he felt satisfaction. Sometimes he enjoyed himself by reading the paper to Farah. और कभी कभी अब वो कैसे enjoy करता था Listen about it. Sometimes he enjoyed himself. कभी कभी वो अपने आप में enjoy करता by reading the paper to Farah. Paper पढ़ता Farah का. Sometimes he enjoyed himself. कभी कभी वो खुद से enjoy करता potting. Potting का means यहाँ पर किससे है कि जो गमले में पौधे लगाना About the backyard जो पीछे आंगन में गमले रखे हुए थे उनमें जाके क्या करता पौधे लगाता एंड पेंटिंग द वाटर बट कभी कभी क्या करता अपना इंजॉयमेंट के लिए पेंटिंग करता द वाटर बट. वाटर बट का मतलब किसे जो वहाँ पर पानी के जो मग्गे थे उनको क्या करता जा करके वो उनको पेंट करता. आर सोविंग वर्जीनिया स्टॉक सीड इन द बैकयार्ड या फिर पीछे आंगन में जा करके वो वर्जीनिया के स्टॉक सीड को क्या करता बोता था सोविंग करता था.
And sometimes he enjoyed himself by just falling asleep in his chair. और कभी कभी केवल वो चेयर पे बैठे बैठे सोने में ही अपने आप को इंजॉय करता, मीन्स सो जाता जब ये सारे काम करता, और कभी कभी क्या कर जाता, चेयर पे बैठ के सो जाता था. इन दिस वे ही वॉज इंजॉइंग हिमसेल्फ, ऐसे वो अपने आप में मजे कर रहा था, इंजॉय कर रहा था. एंड देन वन डे ही डिसाइडेड टू बिकम अ पोएट वंडर. फिर सडनली एक दिन उसने क्या सोचा कि मैं क्या करूं, मुझे कवि बनना है, ऐसा उसके माइंड में आया. यूड बी सरप्राइज एट द थॉट दैट कम इन टू माई हेड फरा, जो मेरे माइंड में थॉट्स आए हैं उसको सुनकर आप सरप्राइज हो जाओगी. सेड ही उसने कहा, आई एम गोइंग टू पुट देम इन टू पोएट्री एंड बिकम फेमस. और क्या बोल रहा है कि मैं उन विचारों को एक कविता के रूप में चेंज करने जा रहा हूँ और मैं फेमस हो जाऊँगा. मीन्स ऐसा उसने अपनी वाइफ फरा से बोला. ही गॉट अ वेरी लार्ज शीट ऑफ पेपर एंड अ वेरी लार्ज पेन एंड अ वेरी लार्ज बॉटल ऑफ इंक एंड सेट डाउन एट द किचन टेबल. अब क्या कर रहा है बेटा वो, उसने एक बहुत बड़ा पेपर की शीट लिया, बड़ी पेपर की शीट लिया, एक बड़ा सा पेन लिया, एक इंक की बोतल लिया बड़ी सी, एंड सेट डाउन एट द किचन टेबल, किचन की टेबल पर बैठ गया लिखने के लिए. फरा लुक्ड एट हिम प्राउडली, और फरा उसकी तरफ बिल्कुल अब स्वाभिमान की तरीके से देखती है. जस्ट फैंसी मी अ पोएट्स वाइफ, और क्या थिंक कर रही है, अरे वाह मैं भी एक कवि की पत्नी कहलाऊंगी, ऐसा हो जाएगा. मीन्स वो भी इमेजिनेशन में जीने लगी, वो भी इमेजिन करने लगी कि मेरा हस्बैंड जो है कवि हो जाएगा और मैं कवि की पत्नी. शी थॉट, उसने सोचा, एंड हेल्ड हर हेड 2 inches हायर देन यूजुअल, और उसका माइंड मतलब मस्तिष्क 2 inch ऊंचा बढ़ गया था. कहने का मतलब उसके विचार बहुत बड़े बड़े उठने लगे थे उसके माइंड में. जैक बिगैन टू राइट एज फास्ट एज ही कुड. जैक ने अब क्या किया, लिखना स्टार्ट किया जितना कि वो कर सकता था. जस्ट लिसन टू दिस एंड टेल मी इफ यू एवर हर्ड सो फाइन अ बिगनिंग टू अ पोएम, क्राइड ही. उसने आवाज़ देकर कहा किसे, अपनी वाइफ को, कि सुनो और फिर मुझे बताओ क्या तुमने कभी इतनी अच्छी शुरुआत की पोएम सुनी है किसी से. मीन्स अब वो लिखना स्टार्ट किया है तो अपनी वाइफ से बोल रहा कि आके सुनिए और फिर मुझे बताइए. इतनी फाइन बिगनिंग मीन्स इतनी सुंदर स्टार्टिंग अप टू अ पोएम, एक कविता की, कभी आपने सुना है. सेड ही, उसने कहा, अब स्टार्ट कर रहा है वो, लिखना स्टार्ट कर रहा है. पहली लाइन में क्या लिख रहा, सम पोएट्स प्रेज द हेरी लॉयन, आई प्रेज द हिपोपोटामस. सभी कुछ पोएट क्या करते हैं, लॉयन की प्रशंसा करते हैं, बट वो क्या कर रहा है, आई प्रेज द हिपोपोटामस, बट मैं किसकी प्रेज कर रहा हूँ, हिपोपोटामस. ये उसने 2 लाइन नोट किया, यहाँ से अपनी कविता उसने लिखना स्टार्ट किया. And what comes next? Asked Mrs. Smug. अब Mrs. Smug ने पूछा, ठीक है आगे बताइए, आगे की लाइन क्या है, ऐसा वो पूछ रही हैं कि ये तो 2 लाइन हो गई, अब कह रही आगे बताइए. तो I don't know at said Jack. अब Jack ने क्या कहा, नहीं आगे की तो मुझे नहीं पता है, I don't know, मुझे नहीं पता है at अभी. Jack said Jack, Jack ने कहा, I haven't had time to find a rhyme. अभी तो मुझे टाइम नहीं मिला ज़्यादा थिंक करने का, कोई ऐसी तुकबंदी नहीं मिली मुझे जिसका मैं आगे नोट करूँ बोलूँ, अभी इतना ही था. He sat at the table, वो टेबल पे बैठ गया, and thought और सोचता गया. Means He was thinking continuously. He bit the end of his pen to shreds. He found a box of nibs and tried them all. He bit the end of his pen. और लगभग वो अपने पेन के इन तक पहुंचा. फिर क्या करा, टू श्रेड्स, श्रेड्स का मतलब होता है स्मॉल पीसे, छोटे छोटे टुकड़े. ही फाउंड अ बॉक्स, फिर उसे एक बॉक्स मिला ऑफ निब, जिसमें क्या भरी हुई थी, निब थी. एंड ट्राइड देम ऑल, सभी निब से लिखने की उसने कोशिश की. ही डिसऑर्डर्ड हिज हेयर, उसके हेयर उलझ गए थे. एंड इंक्ड हिज फेस, उसके पूरे चेहरे पर इंक लग गई थी. एंड मेड स्क्राइबल्स, स्क्राइबल्स का मतलब क्या होता है कि बहुत ज़्यादा लापरवाही से लिखना. एंड पैटर्न्स ऑल राउंड द एज ऑफ द पेपर, पेपर के चारों तरफ ऐसे पैटर्न उसने बनाया, मींस डेकोरेट किया, बट इट वाज ऑफ नो यूज़, लेकिन इन सब का कोई मतलब नहीं था. मींस फाइनली वो आगे पोएम नहीं लिख पाया. I don't believe there is a rhyme to the river horse in any language under the sun. I don't believe, मुझे तो विश्वास नहीं होता, there is a rhyme कि वहाँ कोई तुकबंदी भी होगी, to the river horse की, to in any language किसी भाषा में, under the sun, सूरज के नीचे. He groaned, उसने इसको दुखपूर्वक बोला और बड़बड़ाते हुए कहा. Means ऐसे वो थिंक कर रहा है क्योंकि उसको राइमिंग कोई समझ में नहीं आ रही है.
तो अब उसकी पत्नी बोल रही है, इस्मत बोल रही है, व्हाई नॉट स्टार्ट विथ समथिंग इजियर, सजेस्टेड मिसेज इस्मत. मिसेज इस्मत ने उसे सजेस्ट किया, तुम कुछ इजी क्यों नहीं स्टार्ट करते हो, कुछ ऐसा स्टार्ट करो जो कुछ इजी हो. सो जैक बिगैन अगेन, ही बिगैन टू डजन पोएम्स एट लीस्ट, बट ही कुड नॉट फिनिश वन. इसलिए जैक ने फिर से थिंक करना स्टार्ट किया. स्टार्टिंग में वो दर्जनों कविताएं स्टार्ट कर देता, लेकिन फाइनली वो फिनिश किसी एक को भी नहीं कर पाता, हर एक की दो लाइन लिख करके स्टॉप कर देता. इज एनीथिंग रॉन्ग माई डियर, आज फरा. फरा ने पूछा, क्या कोई गलती हो रही है. रॉन्ग, इकोड जैक. जैक काफी तेजी से बोला, रॉन्ग मीन्स सरप्राइज होकर के, थोड़ा गुस्से में. गलती, जैक ने तेज आवाज में, आई शुड थिंक देयर इज, हाँ मुझे भी चाहिए, वहाँ है. देयर इज नॉट अ सिंगल राइम टू एनी वर्ड आई हैव यूज, जो भी वर्ड मैं यूज करता हूँ उसकी कोई राइम ही नहीं बनती है. राइम का मतलब होता है तुकबंदी होना, मीन्स जैसे आपने स्टार्ट किया है कोई पोएम लिखना, तो उसकी जो एंड होता है तो हर एक शब्द में वैसी ही साउंड आए, उसे राइम बोलते हैं. एनी वर्ड आई हैव यूज एंड आई कैन नो मोर मेक पोएट्री विदाउट राइम्स, और बिना राइम के मैं कविता नहीं लिख सकता. देन यू कैन मेक पैनकेक्स विदाउट इट, जैसे कि तुम पैनकेक्स बिना अंडे के पैनकेक्स नहीं बना सकती, उसी प्रकार से मैं राइम के बिना पोयम नहीं राइट कर सकता. आई विल नेवर बी अ पोएट एट दिस रेट, इस तरीके से तो मैं कभी भी कवि नहीं बनूं. मीन्स वो बहुत ही उदास हो गया है, वो सोच रहा है कि मैं अब कवि नहीं बन पाऊंगा, ऐसा उसके माइंड में चल रहा है. इट वॉज द सेम एक्सपीरियंस वेन एवर ही सैट डाउन टू राइट इट, हर बार वही एक्सपीरियंस उसको होता जब भी वो लिखने के लिए बैठता. हिज वर्सेज नेवर गॉट बियॉन्ड द फर्स्ट टू लाइन्स, और उसकी कविताएं कभी भी दो लाइन्स से आगे नहीं जा पाती. एंड ऑल फॉर वॉन्ट ऑफ राइम, और जो भी उसको राइम चाहिए थी, बस दो ही लाइन तक उससे राइम मिलती थी. ही ग्रिव क्वाइट थिन, अब वो इतना दुखी था उसको लेकर कि वो बहुत दुबला हो गया था. ही ग्रिव क्वाइट थिन एंड इल टेम्पर्ड विद वरी, दुख की वजह से, चिंता की वजह से बहुत चिड़चिड़ा भी हो गया, दुबला हो गया. ही लॉस्ट इज अपेटाइट, उसकी भूख भी चली गई थी. मीन्स इतना ज़्यादा ईगरनेस थी, इतनी चिंता उसे हो रही थी कि मैं कभी नहीं बन पा रहा हूँ, तो बहुत काफ़ी दुबला हो गया. बहुत चिंता से उसका टेम्पर इल टेम्पर हो गया, मीन स्वभाव चिड़चिड़ा हो गया. उसको भूख नहीं लगती थी. ही लॉस्ट हिज स्लीप, अब तो उसे नींद भी नहीं आती थी. ही वॉज इम्पेशेंट, बहुत ही परेशान रहता था, बेचैन रहता था विद द कस्टमर्स एंड मेड मिस, और कस्टमर के साथ भी दुकान में गलतियां करता. इन देयर ऑर्डर, उनके ऑर्डर में, मीन्स लिखवाता कोई कुछ और देता कुछ, ऐसी मिस्टेक करने लगा. एंड वेयर एवर ही वॉज एंड वॉट एवर ही वॉज डूइंग, वो जहाँ कहीं भी होता और जो कुछ भी वहाँ कर रहा होता था, ही वॉज मटरिंग स्क्रैप्स, मटरिंग करता रहता, स्पीकिंग इन अ लो वॉइस. मटरिंग का मतलब क्या होता है, स्पीकिंग इन अ लो, और स्क्रैप्स का मतलब होता है स्मॉल पीसेज, मीन छोटे छोटे पोएट्री के टुकड़ों की वो क्या करता रहता, मटरिंग करता रहता, बोलता रहता. कहने का मतलब है हर वक्त वो पोएम के बारे में ही थिंक करता रहता, टू हिमसेल्फ स्वयं, एंड ट्राइंग टू फाइंड द वर्ड्स ही वॉन्टेड, और वो कोशिश करता कि उसे कोई ऐसे वर्ड्स मिल जाए जिसको वो अच्छे से राइट कर सके, नोट कर सके, मीन्स एक कविता बना सके. तो इस तरीके से स्टूडेंट्स कि अब वो क्या हो रहा है, उसको काफ़ी प्रॉब्लम्स हो रही हैं, दुबला हो गया है, चिड़चिड़ापन आ गया है, उसको भूख भी नहीं लग रही है, उसको नींद भी नहीं आ रही है, और कस्टमर को सामान देने में भी वो गलतियां कर रहा है, ऑर्डर उनके गलत नोट कर रहा है, और जहां कहीं पर भी होता, जो कुछ भी वो कर रहा होता, हर वक्त मटरिंग करता रहता, बड़बड़ाता रहता, धीमी धीमी आवाज़ में स्क्रैप्स, टुकड़ों को. स्क्रैप्स का मतलब क्या होता है कि जो स्मॉल पीसेस होते हैं, छोटे छोटे टुकड़े आप पोएट्री कविता के, मीन्स दो दो लाइन के, हर वक्त वो उन्हीं के बारे में थिंक करता रहता, सोचता रहता हिमसेल्फ स्वयं से. एंड ट्राइंग टू फाइंड द वर्ड्स ही वांटेड, और कोशिश करता कि कोई उसे अच्छी अच्छे वर्ड्स मिल जाए, अच्छी लाइंस मिल जाए. ओके, तो चलिए नेक्स्ट पैसेज देखते हैं. थिंग्स कैन नॉट गो लाइक दिस, सेड मिसेज स्मक. अब मिसेज स्मक ने उसकी जब कंडीशन देखी तो सोच रही हैं कि ऐसे सब कुछ तो नहीं चल सकता, है ना. बट शी हैड नॉट एट लीस्ट आइडिया हाउ टू स्टॉप देम, लेकिन उसके पास कोई ऐसी आइडिया भी नहीं थी कि वो इन सब चीज़ों को क्या कर सके, स्टॉप कर सके. किनको स्टॉप करने की बात कर रही है, टू स्टॉप देम. देखो देम का यूज़ किया है, देम का मतलब ये हुआ कि जो जिन चीज़ों से बहुत परेशान था, मीन्स वो बहुत दुबला हो गया था, इल टेम्पर्ड था, भूख नहीं लगती थी, नींद नहीं लगती थी, तो इन सब चीज़ों को कैसे रोका जाए, वो उसके पास कोई ऐसा थॉट उसके माइंड में इस समय नहीं था. देन
देन शी सॉ द लीगल नोटिस फॉर राइमिंग इंक. तभी एक दिन उसने क्या देखा, एक लीगल नोटिस छपी हुई थी फॉर राइमिंग इंक, मीन्स तुकबंदी बनाने वाली इंक के बारे में एक नोटिस उसने पढ़ा तभी. इम्पॉर्टेंट टू पोएट्स, किसके लिए जरूरी थी, कवियों के लिए जरूरी नोटिस थी. इट बिगैन, इसमें स्टार्टिंग में लिखा, हेयर इज द मोस्ट वंडरफुल इन्वेंशन ऑफ द एज, कि उस समय की एक बहुत बड़ी इन्वेंशन था, आविष्कार था, वंडरफुल इन्वेंशन था. जस्ट डिप योर पेन इन राइमिंग इंक, कि जैसे आप राइमिंग इंक में अपना पेन डुबोगे. ओनली 10 शिलिंग अ बोटल, एक बोटल की कीमत कितनी थी, 10 शिलिंग थी. शिलिंग एक करेंसी नेम है. एंड यू कैन नॉट हेल्प राइटिंग पोएट्री, और तुम लिखने में, पोएट्री लिखने में हेल्प नहीं कर सकते. इफ़ आर इंक फेल्स, यदि हमारी इंक फेल हो जाती है, टू फाइंड अ राइम, राइम को फाइंड करने में, टू एनी वर्ड, एक भी शब्द इन द डिक्शनरी, जो भी डिक्शनरी में दिया होता है, तो योर मनी विल बी रिफंडेड, तो आपका पैसा क्या कर दिया जाएगा, रिफंड कर दिया जाएगा. मीन्स ये नोटिस छपी हुई थी, जिसको लीगल नोटिस थी, जिसको किसने पढ़ा, फरा ने पढ़ा, कि आप ये ले जा सकते हैं इंक राइमिंग बनाने के लिए, और यदि इस राइमिंग, इससे राइमिंग यदि नहीं बनती है, तो आपको पैसा भी क्या कर दिया जाएगा, वापस कर दिया जाएगा. मीन्स इतनी सिक्योरिटी थी उसमें, इतनी सिक्योरिटी थी. तब तो फरा ने उसको पढ़ा और फिर क्या करी, नाउ इफ़ दैट इज़न्ट एग्जैक्टली व्हाट जैक वांट्स, यदि ऐसा हो जाता है, जैक जो चाहता है इसके माध्यम से, शी क्राइड, वो चिल्लाई, एंड शी सेंट फॉर सम इंक इंस्टेंटली, और तुरंत ही, हाथों हाथ, इंस्टेंटली मतलब जस्ट राइट नाउ, उसी समय उसने एक बोतल मंगवाने के लिए ऑर्डर कर दिया. She did not tell Jack anything about it. लेकिन इसके बारे में उसने जैक को कुछ नहीं बताया. वो सोच रही है कि जैक को कुछ नहीं पता चलना चाहिए अबाउट इट. ऑफ कोर्स फॉर शी फेल श्योर ही वुड नॉट फील लाइक अ पोएट, क्योंकि उसे ऐसा लग रहा था कि यह जैक को ये पता चल जाएगा कि राइमिंग वर्ड, राइमिंग इंक की वजह से हमारी राइमिंग बनेगी, तो उसे कवियों वाली फीलिंग नहीं आएगी, ऐसा वो सोच रही. इसलिए उसने इस इंक के बारे में अपने हस्बैंड मीन जय को कुछ भी नहीं बताई. रियल पोएट मीन्स रियल पोएट की फीलिंग उसके माइंड में नहीं आएगी. इफ ही न्यू, यदि उसे पता चल गया, हिज राइम्स, कि उसकी जो राइम्स हैं आउट ऑफ अ बोटल, कहाँ से आ रही हैं, एक बोटल से, इंस्टेड ऑफ आउट ऑफ हिज हेड, मीन्स उसके हेड के आने की बजाय उस एक बोतल से आ रही है, तो उसे पोएट वाली फीलिंग्स नहीं आएगी, ऐसा उसने थिंक किया. इसीलिए उसने कुछ भी नहीं बताया जैक को. व्हेन द इंक अराइव, जब इंक आ गई, शी वॉश्ड आउट द ओल्ड पॉट, उसने एक पुरानी बोतल धोई, दैट जैक ऑलवेज यूज्ड, जिसको हमेशा लिखने के लिए जैक यूज़ करता था, एंड फिल इट टू द ब्रिम, और उसको ऊपर तक, किनारे तक क्या कर दिया, फिल कर दिया. मींस न्यू बोतल जो आई थी उसको नहीं दिया लिखने के लिए, क्या किया, पुरानी बोतल में ही उस इंक को उसने पोर कर दिया, उड़ेल दिया. नाउ परहैप्स वी शैल हैव अ लिटिल पीस, शी सेड टू हरसेल्फ, अब उसने बोला खुद से कि शायद अब लिखने में, पोएम को लिखने में कामयाबी मिलेगी. ठीक है, तो प्रेजेंटली जैक केम इन, उसको प्रेजेंट करते हुए जैक जब अंदर आया, गेव अ ग्रेट साई, एक बहुत मतलब ज़्यादा ग्रेट साई लिया, आह लिया, सांस भरी, एंड सैट डाउन एट द किचन, किचन पर बैठ गया, टेबल टू राइट पोएट्री, पोएट्री को लिखने के लिए फिर से किचन टेबल में बैठ जाता है. जस्ट एज यूजुअल, जैसे कि वो हमेशा बैठता था, उसी तरीके से फिर से आज वहाँ पे बैठा हुआ. ही शाइड अगेन, उसने दोबारा सांस ली, मीन्स दोबारा मतलब दुख पूर्वक थोड़ा सा सांस भरी, आह ली, एज ही स्प्रेड आउट अ क्लीन शीट ऑफ पेपर, जैसे उसने स्प्रेड किया क्लीन शीट को लिखने के लिए, पेपर को उसने स्प्रेड किया, फिर से उसने आह भरी. ही शायद एज ही चूज अ निब, और फिर से उसने एक आह भरी जब उसने निब चूज की फॉर हिज पेन, अपने पेन के लिए. ही शायद एज ही ओपन द इंक पॉट, और फिर से उसने आह ली, जैसे उसने क्या किया, इंक पॉट को खोला लिखने के लिए. फॉर ही सपोज्ड that everything would happen as it had always done before, that in 5 minutes, वो सारी चीज़ें वैसे ही हो रही थी लिखने से पहले जैसे कि हमेशा होती थी 5 मिनट तक. मीन्स वो क्या करता था, पहले पेन चूज़ करता, वहाँ जाके टेबल पे बैठता, फिर क्या करता, एक
पेन चूज़ करता, उसके शीट चूज़ करता, फिर पेन चूज़ करता, फिर उसके लिए निब चूज़ करता, फिर उसको इंक पॉट को खोलता, मतलब हमेशा ये होता था। आज भी सब कुछ वैसा ही हो रहा है 5 मिनट तक। ही वुड बी रंबलिंग और हिज हेयर, फिर वो क्या करता है, रंबलिंग करता है। रंबलिंग का मतलब होता है स्क्रंच करना, मीन्स अपने बालों को ऐसे फिंगर से करना, हिज हेयर अपने बालों को, एंड रोलिंग हिज आईज, चारों तरफ अपनी आंखों को घुमाता, इन हिज स्ट्रगल्स टू फाइंड अ राइम, और कोशिश करता, स्ट्रगल करता कि उसे क्या मिल जाए, राइम मिल जाए, मीन्स तुकबंदी मिल जाए। एंड ही हैड थॉट ऑफ सच अ ब्यूटीफुल बिगनिंग फॉर अ पोएम, और ही हैड थॉट, और एक विचार था ऑफ सच अ ब्यूटीफुल बिगनिंग, एक सुंदर शुरुआत करने का, फॉर अ पोएम, एक कविता के लिए, मीन्स आज वो फिर से लिखना स्टार्ट किया है। और क्या लिख रहा है, आई वुड दैट इन द समर सन आई फ्लिटेड एज अ बटरफ्लाई, आई वुड दैट इन द समर सन, मैं कहाँ होता, गर्मियों की धूप में होता, आई फ्लिटेड एज अ बटरफ्लाई, और मैं क्या करता, हल्के से जल्दी से उड़ जाता, फ्लिटेड कर जाता, फ्लू लाइटली एज अ बटरफ्लाई, जैसे कि बटरफ्लाई उड़ती है। उसने ये दो लाइन फिर से लिखी। ही रोट दैट मच क्वाइट क्विकली, और इसको उसने बहुत जल्दी लिख लिया, बट दैट वॉज नॉट सरप्राइजिंग, लेकिन ये कोई आश्चर्य की बात नहीं थी। क्यों, क्योंकि बिकॉज ही कुड ऑलवेज राइट द फर्स्ट टू लाइन्स, क्योंकि हमेशा दो लाइन लिख लेता था विदाउट एनी ट्रबल एट ऑल, बिना किसी परेशानी के। द सरप्राइजिंग थिंग वॉज दैट, लेकिन अब जो आश्चर्य करने वाली बात ये थी कि द पेन वेंट ऑन, कि पेन क्या हुआ, कंटिन्यू रहा, वेंट ऑन का मतलब कंटिन्यू, एंड फिनिश द वर्स, और एक कविता पूरी लिख डाला उसने। आज की सरप्राइजिंग थिंग ये थी कि हमेशा तो वो दो लाइन लिख के रुक जाता था, लेकिन आज उसका पेन रुका ही नहीं, कंटिन्यू लिखता चला गया और एक पूरी पोएम लिख डाला। बट देन बिफोर द डे वॉज रन परहैप्स आई इन द गटर लाई, यहाँ पर उसने क्या किया, अपनी पूरी पोएम कंप्लीट कर दिया। तो आज उसका पेन नहीं रुक रहा, वो कंटिन्यू लिखता चला जा रहा है। आई हैव डन इट, अब लिखने के बाद क्या बोला कि आई हैव डन इट, हमने इसको लिख लिया। शाउटेड जैक स्मक, जैक स्मक बहुत तेजी से चिल्लाया, आई हैव डन इट, मैंने कविता लिख ली। आई हैव रिटन अ पोएम, मैंने एक कविता लिख लिया, मीन्स बहुत खुश है, बहुत तेजी से उछल रहा है, चिल्ला रहा है। देन नाउ जस्ट फैंसी दैट, सेड फरा, हाँ फरा भी कह रही उसके हाँ में हाँ मिलाई, ठीक है बहुत अच्छी बात है, बहुत खुशी की बात, मीन्स ऐसा बोल रही है, वो भी उसका मन रखने की। हालांकि फरा को तो पता ही है कि रियलिटी क्या है। बट आई डोंट सपोज आई एवर बी एबल टू राइट एन ऑदर, ही एडेड ग्लूमली, उसने फिर दुखपूर्वक कहा कि पता नहीं, एक तो लिख लिया है मैंने, दूसरी भी मैं लिख पाऊंगा कि नहीं लिख पाऊंगा, ये उसे चिंता हो रही है। आई शुड ट्राई इफ आई वर यू, सेड फरा, फरा ने कहा क्यों नहीं, यदि मैं होती आपकी जगह तो मुझे भी क्या करनी चाहिए, कोशिश तो करनी चाहिए ना। वो बता नहीं रही है कि रीज़न क्या है, क्यों लिख पा रहे हो। उसने कहा क्यों नहीं लिख सकते, यदि हम भी होते आपकी जगह तो हम भी करते कोशिश। आई माइट एज वेल, सेड जैक, हाँ सेड जैक ने कहा ठीक है, आई माइट एज वेल, जैसा कि मैं करता था, आई विल सी इफ आई कैन फिनिश द रिवर हॉर्स वन, यदि ये तो सही होगा, जब मैं ये अपनी रिवर हॉर्स वाली पोएम फिनिश कर लूँगा तो मैं समझ सकता हूँ कि हाँ मैं लिख सकता हूँ। He dipped his pen in the ink and began to write. फिर से उसने लिखना स्टार्ट किया। Some poets praise the hairy lion, I praise the river horse. वही पोएम उसने फिर से लिखना स्टार्ट किया। And once again the pen went gliding on. और एक बार फिर से पेन कंटिन्यू चलता गया, मीन्स कविता लिखता गया। He has got a mouth with teeth like iron. If he should nip, oh what a fuss, means यहाँ पर आकर के उसने क्या कर दिया, अपनी पोएम को फिनिश कर दिया, ठीक है। I have done it again, और फिर क्या कह रहा कि मैंने तो इसको दोबारा लिख लिया। I have done it again, he cried, वो चिल्लाया। I can write poetry, मैं तो पोएट्री लिख सकता हूँ, as easily as signing my name, उतनी आसानी से जितनी आसानी से मैं अपना नाम साइन कर सकता हूँ उतनी ही ईजिली मैं पोएट्री लिख सकता हूँ। तो स्टूडेंट्स आज यहीं तक रखते हैं और सेकेंड पार्ट में